हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। सबके घरों में एलईडी लाइट ख़राब हो जाती है, उसको फेंक देते हैं। तो इस वीडियो में हम उस लाइट को बनाने को आपको आसान सा तरीका दिखा रहे हैं। लाइट को पहले होल्डर में लगा दीजिए, उसको छोटा सा तार ले लीजिए, उसको बढ़िया सा दोनों तरफ छील लीजिए थोड़ा सा, और उसके सहारे से एलईडी लाइट को सभी जो छोटे छोटे हैं उसको चेक कर लीजिए। जो एलईडी लाइट ख़राब होगी वो इसी तरह जल जाएगी जैसे वीडियो में जल रहा है। फिर उसके बाद वहाँ से मार्का लगा के उस एलईडी लाइट से चाकू के सहारे से उसको हटा दीजिए। फिर उसके बाद उस पर टेप चिपका दीजिए और एल्युमिनियम पन्नी। आपकी लाइट बन गई। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद।